हाय दोस्तों, तो आज हमारी कंपनी में फायर अलार्म टेस्टिंग हुआ था। आप देख रहे हो कितनी यहाँ भीड़ है। ये सभी यहाँ कंपनी एक्सपोर्ट लाइन के सारे बर्गर आ चुके हैं बाहर। आप देख रहे हो कितनी भीड़ हो रही है, देखिएगा गाइस। यहाँ फायर अलार्म की टेस्टिंग हुई थी, तो यहाँ पर ये सारे लोग बाहर निकाल दिए गए हैं। आपको देख रहा हूँ। हाँ भाई, यहाँ देख रहे होंगे आप, यहाँ पर कितनी भीड़ हो रही है और कितनी सारे बर्गर आ चुके हैं बाहर निकल कर। और हम आपको पिक्सल कैमरे की तरफ से आगे के लिए हम आप देख रहे हैं कितनी भीड़ हो रही है। ये सभी बर्गर बाहर की ओर निकल के आ चुके हैं। हाय बिलोंग बन चुका है। बिलोंग तो बना ले भोसड़ी के, ऐसी सही है। देख अगला कैमरा चला। ये हमारे 2 नंबर का चूतिया नंबर है। ये देख रहे हैं, ये देखिएगा। ये इस कंपनी में फायर अलार्म टेस्टिंग हुई थी। चलो भाई चलो, यहाँ से बाहर निकल के आई है, धागा डाल रही है निडल में। चलो अब अंदर की ओर चलते हैं कंपनी में। अब फायर अलार्म टेस्टिंग अब खत्म हो चुकी है। ना ही आग लगी थी ना कुछ हुआ था। ये चूतिया बनाते हैं बोलते कंपनी में। ये हाँ, तो भाई सब अंदर की ओर चलते हैं। जो कंपनी में देखो आपके लिए दिख रहा होगा, वो अंदर जा रहे हैं। वहाँ पे साबुन मिलता है। मरवाएगा तो मरवाइए। ओ कहाँ जा रहे नीरज भाई? नमकीन मंगाई थी मैडम ने, तो हम भी चलने के शनिवार को तो गाइस साई की ओर चलते हैं और हम आपको दिखाते हैं यहाँ कितनी जनता एक्सपोर्ट लाइन में जो काम करती है। आपको देख रहा होगा कितनी भीड़ हो रही है यहाँ पर। ये देखिए गाइस, ये देखिए यहाँ पर देख रहे होंगे कितनी भीड़ हो रही है। यहाँ नमकियों पर कितनी भीड़ लग रही है, आपको देखने को लगा होगा। गाइस यहाँ पर देखो कितनी भीड़ हो रही है। और ये वाली वीडियो, इस वीडियो को ज़्यादा सपोर्ट करें, शेयर करें। और ये हमारे दोस्त तीसरा नंबर 4 है। लेके आओ। इस दुकान पर खाने पीने के लिए कितनी भीड़ हो चुकी है, आपको देख रहा होगा। यहाँ पर कोल्ड ड्रिंक जो भी है सारे सामान ले रहे हैं आकर। यहाँ पर जो बर्गर आप देख रहे होंगे कितनी भीड़ हो रही है। रगड़ा। तो ये देखिए भाई, हमारे भाई साहब ये रगड़ा ले रहे हैं। ये जा रहे हैं सत्यवीर की, अभी हम फाड़ेंगे, फिर उसके बाद ये सत्यवीर का चैनल है। और सत्यवीर को होंगे अब सब ये लोग कंपनी में फिर से अंदर के लिए जा रहे हैं। वही काम करेंगे जो काम कर रहे थे आपके सामने। और हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ पर ये वापस जा रहे हैं, जिस तरह से आए थे ना उसी तरह से। ये देखिएगा, ये सभी लोग अंदर की ओर जा रहे हैं। सत्यवीर पार्ट 2 स्टार्ट होने वाला है। ये कंपनी के वर्कर फायर अलार्म टेस्टिंग हो चुकी है और ये कंपनी में वर्कर जा रहे हैं। आप हमारा सत्यवीर के चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और इनको ऊपर तक ले जाएं, बहुत ऊपर तक ले जाएं, जहाँ तक कोई उम्मीद नहीं है जाने की, वहाँ तक ले जाएं। तो अंदर की ओर चलते हैं। ये हमारे आगे शुक्ला मिश्रा जी। अंदर की ओर चलते हैं। सीटी भी देख लो बज रही है वहाँ। और वो मेरा भाई जा रहा है, जिनका कैमरामैन के बड़े भाई जा रहे हैं, वो देखो जा रहे हैं दिनेश।
ये बड़ी स्माइल दे रहे हैं, क्यूट। आपकी स्माइल से है ना सारी रौनक बंद हो गई। सपोर्ट करें सबको 1000 रुपये। चलो अंदर की ओर चलते हैं कंपनी से। जिस तरह बाहर से निकले थे उसी तरह अंदर जाएंगे। हमारे चैनल को सपोर्ट करने। ये है हमारी कंपनी और यहाँ बनी है वीडियो देखो। ये हम है और ये हमारी कंपनी है। हाँ देख रही होगी हमारी कंपनी कितनी देखो कितना कचरा पड़ा है इसमें। वो भाई बंद कर ले बस।